We are doing chapter working of institutions, and in this you have read about judiciary. Yesterday you have done all the different types of courts, Supreme Court, High Court, and subordinate courts, their functions, age of retirement of judges. ठीक है, ये सब को points the judges, you have read all. In our country, judiciary is independent. तो अगर आपको पूछा जाए what do you know about the independence of judiciary in India, तो आप कहोगे in our country judiciary is totally independent. It is not under the control of legislature and executive. Judges can give their decisions in an independent way, in an honest way, without any outer pressure. तो decisions of judges cannot be changed by president, prime minister, ऐसा कुछ भी नहीं है. फिर आप बताओगे कि इसी में कि functioning of judges is not retired. So functioning of judiciary is not discussed in the parliament. Parliament में judiciary के function को discuss नहीं किया जा सकता. ठीक है, फिर आप ये भी बताओगे कि next, once appointed as a judge of the Supreme Court or High Court, it is not easy to remove the judges. Once appointed as a judge, it is not easy to remove them. So, ये easy process नहीं है. That's why judges can give their decisions without any outer pressure. एक तो उनकी functioning discuss नहीं होती parliament में. फिर हम कहेंगे it is not easy to remove the judges. Same method is to be followed to remove the judge as to remove the president of the country. Impeachment ke through remove kiya jata, and it's not easy process. So that's why judges can work in an independent way without any outer pressure, kyunki unko remove karna easy work nahi hai. तो ये सारी बातें और साथ में इनके काम को डिस्कस नहीं किया जाता जुडिशरी की फंक्शनिंग को पार्लियामेंट में. तो वैसे भी हम कहेंगे कि हमारी कंट्री में इंडिपेंडेंट जुडिशरी इज द मेन फीचर ऑफ डेमोक्रेसी, ये किसी के भी अंडर नहीं है. तो जुडिशरी कैन ओनली इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन. तो ये सारी बातें अगर हम देखें तो इन अवर कंट्री जुडिशरी प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल, एंड इन अवर कंट्री वी आर हैविंग इंडिपेंडेंट जुडिशरी. तो एक तो आपको ये टॉपिक आप अपने आप कर लेना, और कैन यू से इन अवर कंट्री जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट. आई थिंक यू कैन डू इन अवर कंट्री जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट. इट इज नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव, इट इज नॉट अंडर द कंट्रोल ऑफ रूलिंग पार्टी. जजेस कैन गिव देयर डिसीजंस इन एन इंडिपेंडेंट वे विदाउट एनी आउटर प्रेशर. देयर फंक्शनिंग ऑफ जुडिशरी इज नॉट डिस्कस्ड इन द पार्लियामेंट, एंड आफ्टर द अपॉइंटमेंट इट इज नॉट ईजी टू रिमूव द जजेस. So they can work in an independent way without any outer pressure. उनके ऊपर कोई ऐसा डर नहीं होता कि उनको उनकी जॉब से निकाल देंगे अगर वो रूलिंग पार्टी की फेवर में डिसीजन नहीं लेंगे, ऐसा उनके ऊपर कोई डर नहीं होता. And their functioning is not discussed in the parliament. तो ये सारी बातें जुडिशरी को क्या बना देती हैं? Independent. In our country we are having independent judiciary. And next is, as you know, function of process, ये सारा process है जो that is to get justice in our country. It's not, हम कहेंगे expensive भी है and time consuming भी है. Is expensive and time consuming. तो अगर हम time consuming की बात करें ना, तो so many cases are pending before courts. तो उस बात को solve करने के लिए to provide speedy justice to the people, our government has started Lok Adalats. Lok Adalat start ki, and first Lok Adalat was set up in Delhi. Delhi mein set up hui 1985, and in one day it solved 150 cases. Ek hi din mein isne 150 cases ko solve kiya. To Lok Adalat jo hai, easy for the poor people. पुअर पीपल को भी जस्टिस मिल जाता है, एंड ये टाइम कंज्यूमिंग भी नहीं है. इट प्रोवाइड स्पीडी जस्टिस.
हम कहेंगे प्रोसेस ऑफ जुडिशरी इज एक्सपेंसिव एंड टाइम कंज्यूमिंग. तो पुअर पीपल समटाइम्स कैन नॉट अप्रोच कोर्ट, वो कोर्ट को अप्रोच नहीं कर सकते. टू हेल्प देम गवर्नमेंट हैज इंट्रोड्यूस्ड लोक अदालत. तो लोक अदालत जो है दैट प्रोवाइड स्पीडी जस्टिस टू द पीपल इन अ वेरी, आपको के बहुत कम खर्चे में, लो कॉस्ट में, बहुत लो कॉस्ट में. तो लोक अदालत प्रोवाइड स्पीडी जस्टिस टू द पीपल. फर्स्ट लोक अदालत जो सेटअप हुई थी, इट मीन्स ये पुअर लोगों की भी हेल्प करती है, बिकॉज इसमें खर्चा बिल्कुल ना मात्र के बराबर होता है. फिर हम कहेंगे कि फर्स्ट लोक अदालत वॉज सेटअप एंड कहाँ पे सेटअप हुई, दिल्ली में. कौन से ईयर में सेटअप हुई, 1985. यू हैव टू लर्न द ईयर एंड प्लेस. फर्स्ट लोक अदालत वॉज सेटअप इन दिल्ली इन 1985, और एक ही दिन में इसने 185 केसेस सॉल्व किए थे. इन वन डे दिस लोक अदालत सॉल्व, एक ही दिन में, सॉरी 150 केसेस, 1985 में 150 केसेस सॉल्व इन वन डे. लर्न लोक अदालत जो है, दैट फर्स्ट लोक अदालत वॉज सेटअप एट दिल्ली. कौन से ईयर में सेटअप हुई, 1985. एंड इन वन डे दिस अदालत सॉल्व हाउ मेनी केसेस, 150 केसेस एक ही दिन में. तो इट मीन्स विद द कमिंग ऑफ लोक अदालत नो पीपल कैन गेट स्पीडी जस्टिस इन अ वेरी लो कॉस्ट. तो इस वजह से लोक अदालत आ गई. अब सेकेंड, गवर्नमेंट हैज इंट्रोड्यूस्ड बिल. तो ये बिल है क्या, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक्ट. बिल मींस पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक्ट. पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक्ट वाज पास्ड इन 19, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक्ट 1980 में ये पास हुआ. बिल पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक्ट वाज पास्ड इन 1980. अंडर दिस सिस्टम इंडिविजुअल और सोशली कंसर्न्ड ऑर्गेनाइजेशन कैन फाइल अ पिल पटिशन, कैन फाइल अ पिल इन द हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ऑन द बिहाफ ऑफ द पुअर हूज राइट्स हैव बीन वायलेटेड. पिल मीन्स पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक्ट. दिस एक्ट वॉज पास्ड इन 1980. बाय दिस एक्ट, अभी इस एक्ट के अकॉर्डिंग क्या होता है, इंडिविजुअल और सोशली कंसर्न्ड ऑर्गेनाइजेशन कैन फाइल अ पिल, कैन फाइल अ पटिशन इन द कोर्ट ऑन द बिहाफ ऑफ द पुअर पीपल हुज राइट्स आर वायलेटेड. अब उस पिल को कैसे वो फाइल अप करते हैं, दे फाइल अप अ पटिशन बाय पोस्टकार्ड, बाय पोस्टकार्ड या रिटन लेटर और टेलीग्राम. वो कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट को पोस्ट कार्ड के थ्रू, रिटन लेटर के थ्रू या फिर टेलीग्राम के थ्रू अपनी पटिशन फाइल अप करवा देते हैं. एंड कोर्ट हैज टू आंसर, कोर्ट को उनको आंसर देना पड़ता है. इट मीन्स ये जो लिटिगेशन है, अपील जो है, दैट हेल्प द पुअर टू गेट स्पीडी जस्टिस इन एक्सपेंसिव जस्टिस. स्पीडी एंड इन एक्सपेंसिव, बिना खर्चे किए उनको जस्टिस मिल जाता है पिल के थ्रू. स्पीडी एंड इन एक्सपेंसिव जस्टिस, पुअर कैन गेट स्पीडी एंड इन एक्सपेंसिव, बिना खर्चा किए उन्हें जस्टिस मिल जाता है थ्रू एनी ऑर्गेनाइजेशन. दे कैन कॉन्टेक्ट, पहले तो वो किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ जाते हैं एंड देन वो ऑर्गेनाइजेशन फाइल अ पिटीशन. अब वो कैसे फाइल करती है, बाय पोस्ट कार्ड या बाय रिटन लेटर और बाय टेलीग्राम टू सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट. दे फाइल द पटिशन एंड कोर्ट हैज टू आंसर दैट. तो इन दिस वे पुअर पीपल कैन गेट स्पीडी एंड इनएक्सपेंसिव जस्टिस बाय पिल. पिल कौन से ईयर में स्टार्ट हुई, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक्ट वॉज पास्ड इन 1980. इट वॉज पास्ड इन 1980. अब अगर आपको पूछा जाए तो फंक्शनिंग ऑफ जुडिशरी इज एक्सपेंसिव एंड प्रोसेस सारा जो भी है टू गेट जस्टिस इन अवर कंट्री इट इज एक्सपेंसिव एंड टाइम कंज्यूमिंग. टाइम कंज्यूमिंग भी है, एक्सपेंसिव भी है. तो हाउ पुअर पीपल कैन गेट जस्टिस, तो वो उनको कैसे जस्टिस मिलता. तो हम कहेंगे अवर गवर्नमेंट हैज स्टार्टेड लोक अदालत. लोक अदालत सबसे पहले दिल्ली में सेटअप हुई 1985 में, और इसमें 150 केसेस,
एक ही दिन में उसने सॉल्व कर दिए, तो इट मींस लोगों को क्विक जस्टिस मिला। अब क्विक जस्टिस मिलेगा तो टाइम कंज्यूमिंग भी नहीं है और एक्सपेंसिव भी नहीं है, तो इससे पुअर लोगों को हेल्प मिली। फिर गवर्नमेंट ने एक और किया कि अगर कोई पुअर पर्सन है उसके राइट्स को वॉयलेट किया जाए, कोई भी सोसाइटी में राइट्स को वॉयलेट करता है, उसको काम करवाने के बाद पे नहीं किया जाता जैसे कुछ भी, तो वो किसी ऑर्गेनाइजेशन को, सोशली कंसर्न्ड ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, उनको उनके साथ कॉन्टैक्ट करता है एंड विद दैट ऑर्गेनाइजेशन फाइल अ पिटीशन इन द कोर्ट। इसके थ्रू वो पिटीशन डाल देते हैं, यहाँ पे पोस्ट कार्ड के थ्रू, देखो इसमें कोई खर्चा नहीं होता, थ्रू पोस्ट कार्ड, रिटर्न लेटर वो अपनी कंप्लेंट डाल देते हैं, या फिर टेलीग्राम्स टू हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट एंड जजेस हैव टू गिव आंसर। तो इस वे से जो पुअर पीपल है जिनके राइट्स वायलेट होते हैं, दे कैन गेट स्पीडी एंड इनएक्सपेंसिव जस्टिस विद द कमिंग ऑफ बिल। बिल कौन से ईयर में आई? 1980। 1980, सो दिस इज अबाउट द होल चैप्टर। यू हैव डन ऑल द टॉपिक्स ऑफ दिस लेसन, वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशंस, इन दिस यू हैव रेड अबाउट पार्लियामेंट। अब टू डेज योर टेस्ट ऑफ दिस लेसन, पार्लियामेंट, फर्स्ट ऑर्गेन ऑफ द गवर्नमेंट इज लेजिस्लेचर। इन अवर कंट्री वी आर हैविंग टू टाइप्स ऑफ हाउसेस। हमारे यहाँ पे बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, टू हाउसेज हैं। कौन से हाउसेज हैं? लोकसभा एंड राज्यसभा। तो आपको दोनों में डिफ्रेंशिएट पता होना चाहिए। देन फंक्शंस ऑफ पार्लियामेंट, पार्लियामेंट फर्स्ट ऑफ ऑल तो थ्री ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। यू हैव रेड इन डिटेल इन लेजिस्लेचर, यू हैव रेड अबाउट पार्लियामेंट, लोकसभा, राज्यसभा, ये आपने सारा पढ़ा, ठीक है। फिर व्हाई लोकसभा इज पावरफुल हाउस, यू हैव रेड, गिव ओपिनियंस, अपने ओपिनियंस दो क्यों पावरफुल है। आपने बताया कि एक तो मनी बिल के रिगार्डिंग है, फिर आपने बताया कि ऑर्डिनरी बिल के रिगार्डिंग है, फिर हमने कहा कि हाउस ऑफ पीपल भी है, ठीक है। तो नेक्स्ट हमने किया एग्जीक्यूटिव। हम दो तरह के एग्जीक्यूटिव है, पॉलिटिकल एंड परमानेंट। पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव 5 ईयर्स के लिए, परमानेंट एज ऑफ रिटायरमेंट। सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन क्लियर करके ये लोग आते हैं और एडमिनिस्ट्रेशन में हायर पोजीशंस पे होते हैं ये लोग, वेल क्वालिफाइड होते हैं, हैव फुल नॉलेज अबाउट द डिपार्टमेंट, हेल्प द पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव इन देयर डे टू डे फंक्शनिंग। तो आपने ये पढ़ा। फिर आपने पढ़ा कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, जो कैबिनेट है वो प्राइम मिनिस्टर के बहुत क्लोज हैं, तो वो मेजर डिसीजंस और बड़े बड़े डिपार्टमेंट्स ऑफ द कंट्री वो किसके पास होते हैं? कैबिनेट के पास। कैबिनेट मिनिस्टर्स मेजर डिसीजंस लेते हैं, प्राइम मिनिस्टर के वेरी क्लोज होते हैं। फिर हमने पढ़े मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट इंडिपेंडेंट चार्ज। कैबिनेट को इनर रिंग ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी बोला गया है। फिर हमने पढ़े मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट इंडिपेंडेंट चार्ज, ये लोग अपने डिपार्टमेंट को लेके अनस्टेबल होते हैं और ये लोग कैबिनेट की मीटिंग्स में तभी आते हैं इफ दे आर इनवाइटेड, अदरवाइज नॉट। फिर आपने पढ़ा डिप्टी मिनिस्टर्स, ये जो डिप्टी मिनिस्टर्स होते हैं ना, ये हेल्प करने के लिए होते हैं। किसकी हेल्प करने के लिए? कौन इनकी, कैबिनेट मिनिस्टर्स की, इन देयर फंक्शनिंग, उनकी हेल्प करने के लिए डिप्टी मिनिस्टर्स आर अपॉइंटेड। तो इन सबको अपॉइंट कौन करता है? प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर इनके नेम सजेस्ट करते हैं और नेम सजेस्ट किसको करके देते हैं? प्रेसिडेंट को। वो सेरेमनी कौन कंडक्ट करवाता है? प्रेसिडेंट। इनको डिपार्टमेंट्स कौन अलॉट करते हैं इन मिनिस्टर्स को, कि किसको कौन सा डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट देना है, किसको फाइनेंस मिनिस्टर बनाना है, किसको एजुकेशन मिनिस्टर बनाना है, किसको फर्टिलाइजर, किसको रेलवे, सब कौन करता है? दैट इज डन बाय प्राइम मिनिस्टर। डिपार्टमेंट्स आर अलॉटेड बाय प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर हैज फुल पावर टू चेंज देयर डिपार्टमेंट और टू शिफ्ट देम और टू डिसमिस देम। तो ये सारी पावर्स प्राइम मिनिस्टर की आ जाती हैं। हमारी कंट्री में हेड ऑफ द गवर्नमेंट कौन है? प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर इंजॉयज ऑल द पावर्स अंडर द नेम ऑफ द प्रेसिडेंट। जितने भी ट्रीटीज है फॉरेन कंट्री के साथ, एग्रीमेंट्स हैं दैट आर साइंड बाय प्राइम मिनिस्टर, किसके नाम के अंडर साइन होते हैं? प्रेसिडेंट के नाम के अंदर। तो ये सारा आपने प्राइम मिनिस्टर की पावर्स में करना है, ठीक है। नेक्स्ट प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट में आपने बताया कि प्रेसिडेंट कंट्री का जो पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल नॉमिनल हेड है, हेड ऑफ द स्टेट है, नॉमिनल हेड है। फिर हम कहेंगे प्राइम मिनिस्टर इज द रियल हेड ऑफ द गवर्नमेंट, प्रेसिडेंट इज द नॉमिनल हेड। तो फिर हम बताएंगे कि कोई भी बिल लॉ नहीं बनता जब तक प्रेसिडेंट के साइन नहीं होते। तो इस वजह से हम प्रेसिडेंट की पावर्स बताते जाएंगे। फिर हम अपॉइंटमेंट को लेके बताएंगे
कि प्रेसिडेंट किस किस को अपॉइंट करते हैं. सबसे पहले तो लीडर ऑफ मेजोरिटी पार्टी जो होता है इन द लोकसभा, दैट इज अपॉइंटेड एज प्राइम मिनिस्टर बाय द प्रेसिडेंट. फिर हम और अपॉइंटमेंट्स के बारे में बताएंगे, इलेक्शन कमीशन, गवर्नर्स ऑफ द स्टेट, और फिर हम अम्बेसडर्स टू अदर कंट्रीज. तो ये सारे सबको, जजेस ऑफ हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, ये सब कौन करता है? प्रेसिडेंट. टू मेंबर्स ऑफ लोकसभा, प्रेसिडेंट. 12 मेंबर्स ऑफ राज्यसभा, दे आर ऑल्सो नॉमिनेटेड बाई प्रेजिडेंट. तो ये सारी अपॉइंटमेंट के बारे में बता दोगे. फिर आप बिल्स के बारे में बताओगे कि कोई भी बिल इतनी देर लॉ नहीं बनता जब तक प्रेजिडेंट के सिग्नेचर नहीं होते. फिर हम बताएंगे प्रेजिडेंट इज द सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेज, उसके पास जुडिशियल पावर भी है. रेयर केसेस कैन गो टू प्रेजिडेंट. प्रेजिडेंट कैन, आप कह सकते हो, रिड्यूस द लाइफ इम्प्रिजनमेंट, और कैन ग्रांट पार्डन टू पर्सन, डेथ सेंटेंस से उसे पार्डन दिलवा सकते हैं. तो रेयर केसेस कैन गो टू प्रेसिडेंट बस, ठीक है. तो इसके बाद आप बताओगे प्रेसिडेंट आल्सो एंजॉय इमरजेंसी पावर्स. इमरजेंसी पावर्स यू हैव डन थ्री. फर्स्ट ऑफ ऑल नेशनल इमरजेंसी. कौन सी इमरजेंसी में हमारे फंडामेंटल राइट्स सस्पेंड हो जाते हैं? नेशनल इमरजेंसी. फिर आपने की स्टेट इमरजेंसी. स्टेट इमरजेंसी में आपने बताया कि कैसे स्टेट इमरजेंसी प्रेसिडेंट जिस स्टेट में लगती है, जिस स्टेट में वायलेंस होती है, तो प्रेसिडेंट उस स्टेट में क्या लगा देते हैं? स्टेट इमरजेंसी. और स्टेट गवर्नमेंट डिसॉल्व हो जाती है तो स्टेट लिस्ट पे लॉ कौन बनाता है? पार्लियामेंट. तो अगर नेशनल इमरजेंसी होती है तो वो इशू ऑर्डिनेंसेस प्रेसिडेंट. फिर हम कहेंगे फाइनेंशियल इमरजेंसी, अगर कंट्री में फाइनेंस की प्रॉब्लम हो जाए तो प्रेसिडेंट क्या लगा सकते हैं उस कंट्री में? फाइनेंशियल इमरजेंसी. तो ऐसी कंडीशन में सैलरीज ऑफ द गवर्नमेंट एम्प्लॉयज इंक्लूडिंग जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट आर रिड्यूस्ड. तो इस वजह से उनकी सैलरीज भी रिड्यूस हो जाती हैं ड्यूरिंग द टाइम ऑफ फाइनेंशियल एमरजेंसी. ठीक. तो इसी में आपने और पढ़ा आगे एमरजेंसी पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट. देन यू हैव रेड अबाउट जुडिशरी. जुडिशरी में आपने पढ़ा कि फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपने बताया कि अगर आपको पेपर में क्वेश्चन आ जाए राइट द फंक्शंस ऑफ जुडिशरी, तो आपने मिक्सचर आपको फंक्शंस किया. यू हैव डन द फंक्शंस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, तो आप अपने आप बना लोगे. ठीक है. तो अगर आपको सुप्रीम कोर्ट के बारे में पूछा जाए राइट नोट ऑन सुप्रीम कोर्ट, तो यू कैन राइट आपको उसकी पहले ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन. पहले तो इंट्रोडक्शन में बताओ कि हाईएस्ट कोर्ट है, एपेक्स कोर्ट है. फिर बताओ कि जजेस को कौन अपॉइंट करता है, एज ऑफ रिटायरमेंट क्या है. ठीक है. फिर आप उसकी ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन के, अगर दोनों दो स्टेट्स में झगड़ा हो जाए या फिर सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट में झगड़ा हो जाए तो केसेस किधर जाते हैं? सुप्रीम कोर्ट. डायरेक्टली गोज टू सुप्रीम कोर्ट. एंड केसेस रिगार्डिंग द वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स, वो भी किधर? डायरेक्टली चले जाते हैं सुप्रीम कोर्ट. दैट इज इट्स ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन. तो अगर आपको एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन बतानी है तो आपने कहना है लोअर कोर्ट्स के अगेंस्ट डिसीजंस को वो सुन सकती है, चेंज कर सकती है, और अपने डिसीजंस दे सकती है, जजमेंट चेंज कर सकती है ऑफ द लोअर कोर्ट्स. ये उसकी एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन है. मींस If person is not satisfied by the decision of the lower court, then he or she can approach to Supreme Court. और Supreme Court उस decision को change करके अपनी judgment दे सकती है. Next, you have read about इसी में आपने appellate jurisdiction, फिर advisory court. Advisory court क्यों है Supreme Court? क्योंकि Supreme Court जो है legal matters पे किसको advise कर सकती है? President. And constitutional matters में भी ये President को advice दे सकती है. And Supreme Court कैन इंटरप्रेट द कॉन्स्टिट्यूशन. तो ये एडवाइजरी कोर्ट भी है. ठीक है. फिर आपने पढ़ा हाई कोर्ट. हाई कोर्ट में आपने बताना है कि डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स की अपनी हाई कोर्ट होती है. तो यहाँ पे कई बार टू और मोर स्टेट्स की कॉमन हाई कोर्ट है. जैसे 7 ईस्टर्न स्टेट्स हैं, सिस्टर स्टेट्स जिनको कहते हैं, 7 स्टेट्स की अपनी एक ही हाई कोर्ट है. तो इस वजह से आपने बताना है. ठीक है. तो आपने बताना पंजाब एंड हरियाणा की कॉमन हाई कोर्ट है, और वो चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरी की भी हाई कोर्ट है. तो इस वजह से, तो फिर आपने बताना है कि हाई कोर्ट में भी चीफ जस्टिस एंड अदर जजेस एंड दे आर अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट इन केस ऑफ रिटायरमेंट 62. देन इसके फंक्शंस सेम है सुप्रीम कोर्ट ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन, बस इसमें केसेस डिफरेंट हो जाने हैं. इसमें आपने कहना है मैट्रिमोनियल से या फिर इलेक्शन पटिशन से या फिर वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स, वो इसकी ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन है. एपीलेट ये लोअर कोर्ट्स के अगेंस्ट अपनी जजमेंट दे सकती है, अपने उनके डिसीजन को चेंज कर सकती है सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के. ठीक है. ये उसकी एपीलेट ज्यूरिसडिक्शन है. फिर आपने पढ़ी टू टाइप्स ऑफ सबॉर्डिनेट कोर्ट्स, सिविल एंड क्रिमिनल कोर्ट्स. सिविल कोर्ट्स जो है सिविल केसेस को हैंडल करती हैं, प्रॉपर्टी या फिर आप कह सकते हो मैरिज, एडॉप्शन, सक्सेशन, डिवोर्स, ये सारे.
क्रिमिनल केसेस सच एज मर्डर, थेफ्ट, किडनैपिंग, ये सारे क्रिमिनल कोर्ट में जाते हैं। क्रिमिनल कोर्ट के केसेस आउटसाइड द कोर्ट सॉल्व नहीं होते, सिविल के कोर्ट के केसेस आउटसाइड द कोर्ट सॉल्व हो जाते हैं। नेक्स्ट टुडे आपने पढ़ा इंडिपेंडेंट जुडिशरी, तो इसमें आपने इंडिपेंडेंट जुडिशरी के बारे में बताना है कि कैसे जजेस जो हैं उनके फंक्शन को, जुडिशरी के फंक्शन को पार्लियामेंट में डिस्कस नहीं किया जाता। एक बार जज बनने के बाद नॉट इजी टू रिमूव, तो जजेस जो है ना वो किसी के अंडर नहीं होते, उनके ऊपर कोई आउटर प्रेशर नहीं होता, वो अपना इंडिपेंडेंट वे से फंक्शन कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट फिर हमने कहा कि जुडिशरी का प्रोसेस हमारी कंट्री में टाइम कंज्यूमिंग एंड एक्सपेंसिव है, समटाइम्स पुअर पीपल कैन नॉट गेट जस्टिस ड्यू टू दिस रीजन। तो इनके लिए गवर्नमेंट ने क्या इजी कर दिया, तो हमने कहना गवर्नमेंट ने लोक अदालत इंट्रोड्यूस की। लोक अदालत जो है दिल्ली में 1985 में सेटअप हुई और एक ही दिन में इसने 150 केसेस सॉल्व कर दिए। लोक अदालत के आने से लोगों को स्पीडी जस्टिस मिलता है एंड इनएक्सपेंसिव भी होता है, इसमें इतना ज्यादा खर्चा नहीं होता, तो पुअर लोगों की हेल्प होगी इन द कमिंग ऑफ लोक अदालत। फिर हम कहेंगे पिल, पिल जो है गवर्नमेंट ने 1980 में इंट्रोड्यूस किया, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन एक्ट। तो इस एक्ट के अकॉर्डिंग अब क्या होता है, कोई भी पुअर पर्सन है जैसे उसके राइट को वायलेट किया जाए तो वो अप्रोच कर लेता है किसी ऑर्गेनाइजेशन को एंड ऑर्गेनाइजेशन फाइल अ पिटीशन थ्रू बाय राइटिंग अ लेटर और बाय सेंडिंग पोस्ट कार्ड और टेलीग्राम टू द कोर्ट, टू सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, एंड कोर्ट हैज टू आंसर। तो इस वे से उस पर्सन को जस्टिस मिलता है जिसके राइट को वायलेट किया जाता है। इट मीन्स पुअर पीपल कैन गेट जस्टिस, स्पीडी एंड इनएक्सपेंसिव जस्टिस विद द कमिंग ऑफ पिल। तो पिल के थ्रू उन लोगों को हेल्प मिल जाती है जिन जो कि पुअर होते हैं और कोर्ट नहीं कर पाते। तो दिस इज अबाउट, आप कहोगे कि होल चैप्टर आई हैव रिपीटेड अगेन, वर्किंग ऑफ इंस्टीट्यूशन। नो इफ इज देर इज एनी प्रॉब्लम यू